नमस्कार, ऑटो एक्सपर्ट गुरु चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो दरअसल इस कार के बारे में और उस कार के बारे में। उस कार का मतलब है दोस्तों, जिस कार के साथ साथ हमने ज़ीरो से स्टार्ट किया था और आज हम 1 लाख क्रॉस कर चुके हैं। बात कर रहा हूँ मैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिज़ायर, जो आप हर वीडियो में देखते थे। मेरी कई सारे एक्सपेरिमेंट मैंने उसमें किए, कई अच्छे हुए, कई ख़राब हुए। बेचारे को कितना दर्द मैंने पहुंचाया। कभी उसका रेडिएटर खोल देता था, कभी तेज़ी से उसमें ब्रेक लेता था, कभी तेज़ चलाता था, क्योंकि अब वीडियो बनानी होती तो ये सारा कुछ करना पड़ता। अब एक टेक में सब कुछ नहीं होता, तो कभी कभी बार दूसरा तीसरा टेक होता रहता। तो कई सारे दर्द मैंने उसको दिए और उसने मेरा साथ दिया, और आज हमारी फैमिली आप देख पाओगे तो 1 लाख से ऊपर हो गई है। तो वो कार मैंने सेल कर दिया। अब उस कार का सेल करने का रीज़न कई है दोस्तों। अभी मैं आपको बताऊं तो दिल्ली एनसीआर में आपको पता ही होगा कि डीजल कार 10 साल ज़्यादा पुरानी कार बैन हो गई है। तो अभी उसके 13-14 महीने रह गए थे। 9 साल पुरानी वो कार हो चुकी थी। तो मैंने कहा ये सही टाइम है उसको बेचने का। अभी एक बंदा आता मेरे पास, वो कहता मुझे आपकी कार लेनी है, क्योंकि दोस्तों उस कार में ऐसा कुछ था ही नहीं कि उसमें कोई प्रॉब्लम है। वो कार बहुत अच्छी थी। उसमें मैंने सारा सस्पेंशन वगैरह, बैटरी, इंश्योरेंस, सब कुछ उसमें नया था। अभी टायर वगैरह भी सारे उसके नए थे। तो उसने कहा मुझे लेनी है। मैंने कहा ठीक है, आप 2 लाख रुपये मुझे दे दीजिए और ले जाइए कार को। तो उसने मुझे 1,95,000 रुपये उस कार के दे दिए। तो मैंने कहा यार अब बेचनी तो है ही, ठीक है। दिल तो नहीं माना कि यार नहीं बेचनी चाहिए कार को, लेकिन फिर मैंने कहा ठीक है यार, अगर किसी बंदे की ज़रूरत इससे पूरी होती है, क्योंकि यहाँ तो 10 साल के बाद वो ज़्यादा स्क्रैप में जाएगी कार, तो कोई उसको बाहर लेके जाएगा तो 15 साल तक ईजिली उसको चला पाएगा। तो मैंने कहा ठीक है। फिर उसके बाद मुझे लेनी थी कार। अभी जिस कार में बैठा हूँ ये कार ली मैंने, यूज़ कार। ये है दोस्तों होंडा सिटी IVTEC, और ये 8 साल पुरानी कार है। ये है 2010 का मॉडल, अभी पेट्रोल में है। अभी इसमें फ़ायदा एक है दोस्तों, अभी कार स्टार्ट है, AC चल रहा और वीडियो शूट हो रहा, लेकिन उसमें नॉइज़ बहुत आता है। तो जब मैंने एक कार ली दोस्तों, तो इसके लिए मुझे पे करने पड़े लगभग कुछ 3 लाख रुपए, करीब 3 लाख से थोड़े ऊपर मेरे लग गए। क्योंकि दोस्तों थोड़े बहुत अपनी जो भी अपने हिसाब की जो एक्सेसरीज है इंसान वो लगाता ही अपनी कार में। जब सेकंड हैंड कोई कार लेता तो थोड़े से अपने मतलब के लिए बनाता ही है उसको। तो सबसे पहले जब मैंने एक कार ली, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इस कार की कंडीशन थी उस टाइम जब मैंने ली। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा एक्सेसरीज वगैरह कुछ नहीं लगाई थी उस बंदे ने, जिस बंदे की कार थी पहले। तो सबसे पहले लेने के बाद मैंने करा कि दोस्तों इस कार में सर्विसिंग की। सर्विसिंग में मैंने गियर ऑयल हो गया, आपका इंजन ऑयल हो गया, कूलेंट हो गया, सारे फिल्टर वगैरह हो गए, और इसकी व्हील बैलेंसिंग, व्हील अलाइनमेंट, और पूरा कार की जो भी वॉशिंग वगैरह होती है सारा कुछ इसमें मैंने करवाया। उसके बाद छोटा मोटा जो एक्सेसरीज है अभी मैं आपको दिखाऊंगा। इसके बाद मैंने इसमें क्या क्या लगाया, उसका प्राइस क्या क्या है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कौन कौन से मैंने इस कार में एक्सेसरीज वगैरह लगवाई है। तो चलिए दोस्तों, जहाँ तक एक्सेसरीज़ की बात रही, तो सबसे पहले चलते हैं कार के अंदर और देखते हैं क्या क्या चीज़ें मैंने कार के अंदर करवाई है। तो अंदर तो दोस्तों कुछ खास मैंने करवाया नहीं, क्योंकि दोस्तों इसका म्यूज़िक सिस्टम काफ़ी अच्छा है और चेंज करवाने की इसको ज़रूरत नहीं है, और सारा कुछ इसमें अच्छा है। दोस्तों मैंने ये सनसेट चेंज किए हैं, चेंज किया। इसमें थोड़े से थे पहले, लेकिन वो चिपकाने वाले थे तो मैंने वो सारे फेंक दिए हैं। ये लिए दोस्तों मैंने 350 रुपये के, और ये अच्छी क्वालिटी के हैं। ये सारे मैंने कश्मीरी गेट से लिया, जो भी मैं आपको दिखाऊँगा। तो दोस्तों पीछे चलेंगे तो पीछे मैं आपको दिखाऊंगा सनशेड। ये भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों, और ये मुझे पड़ा 330 रुपये का, और ये यहाँ से रिमूव हो जाता है। तो ये भी अच्छी क्वालिटी के हैं। बात करते हैं दोस्तों कार के बाहरी लुक की। तो बाहरी लुक में आपको बताऊं तो जो आप क्रोम देख रहे हैं दोस्तों, ये सारा पूरा आप आगे से लेके पीछे तक ये क्रोम देख रहे होंगे। ये पड़ा दोस्तों मुझे 1500 रुपये का, बोथ साइड का, दोनों साइड का मुझे 1500 रुपये का पड़ा। ये सारा मैंने कश्मीरी गेट से लिया, और ये खुद ही मैंने इसमें लगाए हैं। बात करते हैं दोस्तों नीचे टायर की। तो टायर के अंदर जो आप एक कलर देख रहे हैं दोस्तों, ये है कलर कुछ 70-80 रुपये का मैंने लिया। इसके ऊपर एक पहले कोट लगता है, वो लगता है वाइट कलर का, क्योंकि वो बेस बनाने के लिए होता है, तभी ये कलर थोड़ा निखर के आता है, जैसे कि आप लोग अभी देख पा रहे हैं। तो दोनों
180 रुपये के लिए, तो मैंने कुछ 160 रुपये के दोनों बॉटल मुझे मिल गए। दोस्तों रही बात इस क्रूम की, तो ये मुझे पड़े 300 रुपये के, आगे से लेके पीछे तक आप लोग देख पा रहे होंगे। 300 रुपये के क्रूम पड़ा और उससे भी काफ़ी अच्छा लुक कार में आ गया। और रही बात हैंडल की, तो ये हैंडल मुझे पहले से क्रूम वाले मिले, क्योंकि टॉप मॉडल है तो इसमें क्रूम वाले हैंडल आते हैं। ये दोस्तों ये आए 100 रुपये के, क्योंकि इसका कलर हल्का सा यहाँ से सिल्वर है और यहाँ पे क्रूम है साइड में, तो इसीलिए मैंने ये वाला लिया। तो एक डोर को प्रोटेक्ट करता हमारे, जब भी हम कार को खोलते हैं तो किसी दूसरे कार पर अगर टच होती तो ये टच होता, ताकि हमारा पेंट यहाँ से ख़राब ना हो। रही बात दोस्तों इसकी, तो ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि मैं कोई भी कार हो अपनी यही लगाता हूँ अपनी कार में। अभी जैसा कि वो एसेंट आप लोगों ने देखी, तो उसमें भी यही है और इसमें भी यही है। तो ये दोस्तों कुछ 175 रुपये का लगा, और दूर से ऐसे देखने में लगता है ये सनरूफ है। दोस्तों ये जो सामने आप कार देख रहे हो, ये है Hyundai की एसेंट, और ये कार पहले मेरी थी। और चलिए आपको इसको कुछ प्रूफ दिखा देता हूँ। अभी तो ये ट्रांसफ़र कर लिया उस बंदे ने। ये देखिए, ये मैंने सनरूफ यहाँ पर कुछ नकली लगवाया इसमें, और इसके व्हील आप देखेंगे तो ये रहे कलर, किस कलर के वो भी देख लीजिए आप। और चलिए इस कार में चलते हैं। देखिए ये अलॉय व्हील मैंने लगवाए थे, और कलर देखिए, ये कलर मुझे अच्छा लगता है इसलिए ये कलर करवाया मैंने। और दूसरी बात है सनरूफ, तो ये रहा सनरूफ वही नकली वाला। चलिए कार को खोलते हैं। और कार की हालत बहुत गंदी कर रखी अंकल ने, और ये मैंने पालिका से लगवाया था। देखिए ये रहा मेरा नाम यहाँ पे S, और ये H तो मिट गया, I और V यहाँ पे रह गया, तो ये शिव मेरा नाम है। ये सारा कुछ मैंने लगवाया था, तो अभी तक इसी कार में ये ऐसे के ऐसे ही है। तो यही सब करवाया दोस्तों मैंने कार में, बाकी कुछ ज़्यादा ऐसा करवाया नहीं है, और सिंपल से रखने की कोशिश करी कार को। बाकी आप देख के बताएं आपको कार कैसी लगी, अच्छी लगी, बुरी लगी, जो भी हो आप अपने कमेंट करके बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।